आदरणीय पांडे अनिक जी है, बहुत अच्छे कवि है, सेंट्रल हिंदू स्कूल के शिक्षक है, और शिक्षक जब कवि बनता है तो छात्रों का भविष्य निश्चित रूप से सुधर जाता है। आप पांडे अनिक जी अगर ऐसी कोई बात बोल दें जो आपके समझ में आ जाए तो जोरदार ताली बजाना, और ऐसी कोई बात हो जो आपके समझ में ना आए तो आप ये समझिएगा कि आपके बुद्धि के बाहर की चीज है, वो आपसे ज्यादा बड़ी है, इसलिए जोरदार ताली बजाइएगा। कागज की वो नाव बनाना भूल चुके हैं, कागज की वो नाव बनाना भूल चुके हैं, सावन का अल्हड़ महीना भूल चुके हैं, हंसना गाना सब तमीज में करते हैं। अब यही होता है ना, हंसते हैं और गाते हो भी तमीज में हमको करना पड़ता है, हंसना रोना सब तमीज में करते हैं, अब बेतहाशा खिल खिलाना भूल चुके हैं। मैं मंच को प्रणाम करता हूं और आप सभी सज्जनों को प्रणाम करता हूं जो अभी तक हम सबको झेल रहे हैं, क्योंकि अब आधी तो कुर्सियां ही झेल रही हैं। मैं आपको और कुछ कविताएं सही मुक्तक मैं सुनाता हूँ छोटी छोटी, फिर उसके बाद मैं आपको एक गीत सुनाऊंगा। धन्यवाद। विकास की लंबी सड़क पर चलते थक गए हैं पांव, विकास की लंबी सड़क पर चलते थक गए हैं पांव, घर खो गया ऊंचे भवनों में कहां गया वो गांव, घर खो गया ऊंचे भवनों में कहां गया वो गांव, हटी हुई रिश्तों की चादर, हटी हुई रिश्तों की चादर अब बिखर गई है छांव, जीत ही बस लक्ष्य हुआ जायज हर उल्टे सीधे काम, जायज हर उल्टे सीधे दांव, चारों ओर जल प्लावन है हिचकोले में नाव, चारों ओर जल प्लावन है हिचकोले में नाव। सभी को अपने घर गृहस्थी संभालने में परेशानी हो रही होगी, समझ रहे हैं उसी बात को है कि चारों ओर जल प्लावन है हिचकोले में नाव, उम्मीदों का भारी बस्ता थक गए बचपन के पार। अब बचपन को हम लोग अपनी उम्मीदें, मैं शिक्षक हूं इसलिए मैं कहता हूं, अधिकतर मैं देखता हूं कि बच्चों को अपने जो माँ बाप हैं वो अपनी उम्मीदें अपने सपने उसके कंधे पर लाद कर भेज देते हैं। तो मैं और आगे बताता हूं, किताबें बहुत पढ़ी होंगी पर इल्म ना पढ़ा होगा, किताबें बहुत पढ़ी होंगी पर इल्म ना पढ़ा होगा, इल्म वही जो पढ़ा होगा, इल्म वही जानता है, जिंदगी जो पढ़ा होगा। ये कबीर की धरती है और इसमें मैं आपसे एक चीज पढ़ने के लिए कहता हूं, जो कबीर दास कहते थे ढाई आखर प्रेम का, ढाई आखर पढ़ ले तू भी कबीर ने पढ़ाया था जिसको, ढाई आखर पढ़ ले तू भी कबीर ने पढ़ाया था जिसको, बाहें फैला गले लगा ले त्याग अहम अपना ले सबको, ये दुनियादारी सब खाक होगी, ये बनारस की धरती है जहां लोग खाक होने आते हैं, ये दुनियादारी सब खाक होगी जब तू जा रहा होगा, किताबें बहुत पढ़ी होंगी पर इल्म नहीं पढ़ा। अब इसी कड़ी में मैं एक आप लोगों को गीत सुनाना चाहता हूं, जो हमारे आपकी सबकी उम्मीदें हैं अपने सरकारों से, अपने व्यवस्थापकों से, अपने सभी लोगों से, क्या है सुनिए। हमने तुमसे और कहा कुछ मांगा है, हमने तुमसे और कहा कुछ मांगा है, बस थोड़े सी नींद कही पूरा ख्वाब कहाँ मांगा है, बस थोड़ी सी नींद कही पूरा ख्वाब कहाँ मांगा है, माना के गुलशन तुम्हारा
हक तुम्हारा हर गुल पर, माना के गुलशन तुम्हारा हक तुम्हारा हर गुल पर, बस थोड़ी खुशबू मांगी पूरा बाग कहाँ मांगा है, बस थोड़ी खुशबू मांगी पूरा बाग कहाँ मांगा है। कब मैंने चाहा के तुम तारों की बारात सजाओ, कब मैंने चाहा के तुम तारों की बारात सजाओ, बस थोड़ी चांदनी मांगी पूरा चांद कहाँ मांगा है, बस थोड़ी चांदनी मांगी पूरा चांद कहाँ मांगा है। एक टुकड़ा अंबर भी परवाज को काफी होता है, ध्यान दीजिएगा हम सबकी बात है ये, एक टुकड़ा अंबर भी तो परवाज को काफी होता है, पंख रखे हैं गिरवी पूरा आकाश कहाँ मांगा है, पंख रखे गिरवी तो पूरा आकाश कहाँ मांगा है। हमने तुमसे और कहाँ कुछ मांगा है, बस थोड़ी खुशबू मांगी पूरा बाग कहाँ मांगा है। अब मैं थोड़ी सी प्रेम की कविताएं भी आपको सुनाना चाहता हूं, अभी तक किसी ने प्रेम नहीं पढ़ा। तुम्हारी झील सी आंखों में मैं घर बनाऊंगा, क्या जिस कर्म पूजा है, तुम्हारी झील सी आंखों में मुझको घर बनाना है, नहीं है तैरना मुझको उसमें डूब जाना है, तुम्हारी झील सी आंखों में मुझको घर बनाना है, नहीं है तैरना मुझको उसमें डूब जाना है, तुम्हारी सुरमई आंखें ही अब तो मेरे दर्पण है, चेहरा अपना अब उसमें सजाना है, चेहरा उसमें अब खुद का सजाना है। क्या कहें के क्या मिल गया है, आप सभी हालांकि नौजवान तो यहाँ बहुत कम दिख रहे हैं, लेकिन जो यहाँ है वो अपने भूतपूर्व समय की कल्पना कर सकते हैं कि आप जिसे कल्पना कर रहे हो और वो आपके सामने हो तो आप क्या कहें, क्या कहें के क्या मिल गया है, आज मुझको खुदा मिल गया है, आज मुझको खुदा मिल गया है, ख्वाब में जो कमल तैरता था, ख्वाब में जो कमल तैरता था, मेरे हाथों पे वो खिल गया है, मेरे हाथों पे वो खिल गया है। पल मिलन का बड़ा ही मधुर है, आओ जी भर के हम इसको पी ले, पल मिलन का बड़ा ही मधुर है, आओ जी भर के हम इसको पी ले, फिर मिले ना मिले क्या पता है, एक पल में बरस सौ झीलें,
ये बदन हो गया छू के शीतल। एक इसमें शब्द आएगा सारगंध, मतलब चंदन का गंध। ये बदन हो गया छू के शीतल, अंग में सारगंध घुल गया है, अंग में सारगंध घुल गया है। क्या कहें के क्या मिल गया है, आज मुझको खुदा मिल गया है। एक पंक्ति बस और मैं रखना चाहता हूं। रख लिया है दिल में बसा के, अब कहीं और जाने न दूंगा। रख लिया है दिल में बसा कर, अब कहीं और जाने न दूंगा। तुझसे ही है शुरू ये कहानी, तुझ पे ही मैं खत्म कर लूंगा। ये कदम अब जमीन पर नहीं है। अगर ऐसा होता है तो क्या होता है आजकल की स्थिति? ये कदम अब जमीन पर नहीं है, धरती से गगन मिल गया है, धरती से गगन मिल गया है। क्या कहें के क्या मिल गया है, आज मुझको खुदा मिल गया है।